Oh, golden retriever, beautiful. Did you see that girl looking at me? I saw her. Hello, baby girl. Abhi kya kar raha? Today is my second anniversary. Her name is Radhey. A bit of a bad news. बारिश होने लगी. इसका indicator जाएगा? नहीं जाएगा. In October, October of 2022. Guys, just get a motorcycle and make it their whole personality. I am guys and I made a set behind me. I thought कि मेरी bike धीमा इसीलिए चल रही है क्योंकि ये लड़की भारी है. Is this angle? Well, there's only one way to find out, which is that I import this footage in my computer and watch it. Well, that cannot happen right now, so hum ye assume karenge ki this angle is good enough. Am I good enough for you? I don't know. Nonetheless, welcome back to the channel, boys and girls. I hope you all are doing fine. Just like this dude right next to me. Oh, okay. Exhaust sunna bhi naya dala. Bahut acha nahi hai, I know. Lekin it's better than the stock one, right? Oh, golden retriever, beautiful. Hello, baby girl. Abhi kya kar raha? वैसे गलती मेरी थी तो मुझे कायदे से चिल्लाना नहीं चाहिए लेकिन उसको पता भी नहीं चला उसने क्या किया यार दैट इज नॉट फेयर लाइफ इज अनफेयर आई विल जस्ट क्विकली व्हाट डू वी डू ट्रैफिक से ऐसे ऐसे करके निकलूंगा मैं एंड देन आई विल टॉक टू यू गाइस ऑलराइट टुडे इज अ वेरी स्पेशल डे एंड आई डोंट वांट टू डू दिस इन ट्रैफिक डिड यू सी दैट गर्ल लुकिंग एट मी आई सॉ हर ओके ट्रैफिक में ये नहीं करना है हमें ठीक है चलिए मैं बाहर में मिलता हूँ आपसे टुडे इज अ वेरी वेरी स्पेशल डे फॉर मी बिकॉज टुडे इज माय सेकंड एनिवर्सरी विद दिस मोटरसाइकिल इन केस यू फॉरगॉटन हर नेम इज राधे एंड मी एंड राधे हैव बीन टुगेदर सिंस 2 years नाउ विच मेक्स इट अ वेरी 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 स्पेशल डे तो इसीलिए हम लोग आज राइड करने निकले हैं एंड You know, this gives me a chance to just think about my relationship with this very beautiful motorcycle. Look at how beautiful this is. Just look at it. This is the most beautiful thing I've seen in the entire day. And it sounds beautiful. It rides beautiful. It seats beautiful. It handles beautiful. Everything about it is just beautiful. A bit of a bad news. You can see. मैंने आज अपनी बाइक को इतना साफ़ किया है इतना ज़्यादा साफ़ किया है और ये साली बारिश होने लगी नाउ यू नो आई एम अ रेन एंजॉयर बट नॉट व्हेन आई एम ऑन अ मोटरसाइकिल स्पेशली ऑन माय मोटरसाइकिल एंड इट्स स्टार्टेड रेनिंग सो आई एम गोइंग टू डू वन ऑफ टू थिंग्स ओ भाई यहाँ पे पार्क होता था पहले पार्क ही था ना यहाँ पे ये कितने सालों बाद आया हूँ मैं यहाँ पे इसका इंडिकेटर जाएगा नहीं जाएगा सो आई एम गोइंग टू डू नहीं यार 12 सेकंड रुक ही जाता हूँ ना मैं आपसे बोल रहा था कि आई एम गोइंग टू डू वन ऑफ टू थिंग्स ठीक है वन मीन्स वन वुड बी कि मैं सीधा जाता जाऊँ सेकेंड वुड बी कि मैं एक्चुअली पता है मैं ना सेकेंड कुछ सोचा ही नहीं मैंने तो मैं क्या करूँ तो मैं सीधे ही जाऊँगा तो बट हाँ आई कुड यू नो ऑलवेज टर्न अराउंड एंड गो बैक बट यू नो गिविंग अप इज़ नॉट इन द ब्लड सर गिविंग अप इज़ नॉट इन द ब्लड सो ऑब्वियसली टर्निंग अराउंड एंड गोइंग बैक आई डोंट डू दैट नाइस मैन आई एम एंजॉयिंग दिस Oh, I don't think my audio must be really very clear right now because I just don't think so. Should there really be a reason why I think what I think? No, I just don't think so. And that is a good enough reason, isn't it? Anyways, before मैं ज़्यादा फालतू की बातें शुरू करूँ मैं आपको क्या बता रहा था इस मोटरसाइकिल की कहानियाँ
So overall, you know, this motorcycle hasn't really ever disappointed me, except for a few times, like my birthday. On my birthday last year, it wasn't really this motorcycle that disappointed me. I was disappointed by something else. I was not just disappointed, I was angry, I was sad, I was frustrated. And it was my birthday, so you know, you don't really deserve to feel such things on your birthday. And the intensity of all those things that I was feeling, it was bad. It was really bad. So I was riding, you know, like a maniac. Actually, मैं maniac शब्द कभी use नहीं करता, लेकिन मैंने मुंबई के निकल के एक video में देखा था, बहुत पुरानी video है, बहुत बहुत पुरानी video, you know, back in the days when he used to ride a Duke 390. In one of those videos, he said that he was riding like a maniac. So that's why I said I was riding like a maniac. But I was indeed riding like a maniac. And my motorcycle का जो sprocket है, it broke, you know, almost all the tooths got broken, and that's what led to my chain breaking up. And not only did I break my chain and my sprocket, I also lost my chain. My chain fell away from my motorcycle. I did not realize that I no longer have a chain, because I was riding, I wasn't accelerating. So I did not realize that I've lost my chain. And it was only until I rode for like about more than half a kilometer, but less than a kilometer, that I realized when I accelerated ki meri bike aage nahi ja rahi hai. Maine gears shift kiye, mujhe laga gearbox ka problem hai, but I looked down and I realized that there is no chain. So it was really frustrating that day, and it also costed me quite a lot of money. I mean, money that you wouldn't be willing to spend on your birthday, that kind of money. Uske alawa ek bar disappointment, to be very honest, no, I don't think so ki main motorcycle se kabhi bhi disappoint hua, except for the times when I'm really not riding it well and it gives me very poor mileage. I don't think I've ever been disappointed with this motorcycle. So yeah, that's there. But there are a few stories that I've made with this, and oh my god, those stories are totally worth telling. Ek cheez jo mujhe sabse pehle yaad aati hai, back in 2022 October, जैसे मैं आपको, अरे यार एक मिनट रुको, तो अभी मैं बाइक आपको दिखाई नहीं, आज इसकी सेकेंड एनिवर्सरी है मैन, बाइक देख तो लो, तो इसको साइड में लगाते हैं. सो या एज यू कैन सी, वाओ ब्यूटीफुल, रियली वेरी ब्यूटीफुल. As you can see, the bike is single seated right now, and yahan pe likha hai, guys, just get a motorcycle and make it their whole personality. I am, guys, S or G mit gaya, aur M ka bhi aadha M mit gaya. What I was saying is ki dekh raha hu main ki nahi dekh raha indicator mein, I don't know main dekh raha hu ki nahi, but ha, kitni zyada chamak rahi hai bhai bike. Alloys to nahi, rims dekho, exhaust dekho, ये क्रोम वाला पार्ट, जितना क्रोम है सब एकदम चमक रहा है, जितना मैट है सब एकदम, मतलब शाइन तो नहीं कर रहा ऑब्वियसली बिकॉज इट्स मैट, लेकिन सब एकदम साफ है. तो लाइक आई सेड, राइट, मैं बाइक रोक के आपको दिखा इसलिए रहा था क्योंकि बाइक अभी सिंगल सीटर है. सो इट वॉज ऑल्सो लाइक दिस बैक इन ऑक्टोबर ऑफ 2022, एंड आई वॉज इन कॉलेज, एंड आई हैड टू ड्रॉप अ गर्ल from a point far away from the girl's hostel, and she spent a lot of time with me that day, alright? So I felt obliged to, you know, not let her walk all that distance in the dark, kyunki raat ke mere khayal se 8:30 baj gaye the us samay, to 8:30 to nahi, but ha, it was somewhere around, you know, October ka mahina, aur shaam bhi jaldi ho jati hai, so it was dark, and I did not really felt like I should let her just walk, you know, alone in this what do you call it, aisa matlab sunsan campus. So I made her, matlab main aise baitha ekdam you, and I made her sit behind me, and we rode, you know, we rode, and I dropped her right in front of the girl's hostel. So yeah, that is
I don't know what you would call it, but that is something that I cannot ever forget. Well, of course, neither can she. This is from 2021. I got this motorcycle in August, and in 2021 only, I decided that I would go out with a girl. And you know, it was my first time going out with any girl, actually. Not my first, but one of the first times. And I wasn't really very sure about even my motorcycle, because my bike jab nahi nahi aayi thi, tab I wasn't very confident with the brakes, because this does not have ABS and पीछे वाला ब्रेक तो ड्रम ब्रेक है, तो मेरे को बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस नहीं आता था कि यू नो मैं तेज़ चलाऊँगा तो एकदम रुकेगी भी या नहीं रुकेगी. मैं बहुत डर लगता था उस समय, बहुत ही ज़्यादा डर लगता था. सो व्हाट आई डिड वाज बिफोर गोइंग टू मीट हर, ऑब्वियसली आई क्लीन द बाइक एंड डिड एवरीथिंग. तब बाइक में दो सीट्स भी थी, एंड मैंने पीछे वाला जो ड्रम ब्रेक है ना, वो खुद ही टाइट कर लिया, और मैंने बहुत टाइट कर लिया. आई डोंट नो व्हाई डिड आई डू इट, लेकिन मैंने अपनी चेन को लूप करवाया, मैंने अपना ब्रेक खुद ही बहुत ज़्यादा टाइट कर लिया. एंड द थिंग अबाउट ड्रम ब्रेक्स इज कि इस मोटरसाइकिल का ड्रम ब्रेक इसके स्प्रॉकेट के अंदर होता है, तो वह ऐसे टाइट मतलब चिपक गया उसके स्प्रॉकेट से. एंड एज आई वॉज राइडिंग, आई वॉज एबल टू फील यू नो द टाइटनेस इन द राइट क्वालिटी, बट आई वॉज नॉट वेरी श्योर कि ये क्यों हो रहा है. मुझे लगा शायद मेरी चेन में कुछ दिक्कत हो रही है. आई वॉजंट एबल टू डायग्नोज द वेयर द फॉल्ट लाइड, एंड आई वॉज जस्ट राइडिंग, एंड आई पिक्ड हर अप फ्रॉम समवेयर अराउंड शाहपुरा या कहीं से. एंड एज शी सैट ऑन माई मोटरसाइकिल, द ब्रेक पैड्स हैड ऑलरेडी यू नो मेल्टेड, और वो चिपक चुके थे स्प्रॉकेट से. तो मेरी बाइक बहुत मुश्किल से आगे बढ़ी, मैंने फर्स्ट गियर में डाला, लेकिन द टॉर्क वॉज इनफ टू यू नो जस्ट आगे बढ़ाने को मोटरसाइकिल. फिर हम लोगों ने पेट्रोल लिया वहीं पास में पेट्रोल पंप से, और उसके बाद तो भाई वो ब्रेक पैड्स गल के चिपक चुके थे, तो अब मेरी बाइक आगे नहीं बढ़ने वाली थी. ठीक है, मेरे ब्रेक्स बहुत ज़्यादा टाइट हो चुके थे, एंड आई डिड नॉट नो वॉट टू डू, बिकॉज इट वॉज आई वॉज प्रेटी न्यू टू द मोटरसाइकिल, आई वॉज प्रेटी न्यू टू एवरीथिंग. आई हैडंट इवन गॉन आउट विद अ गर्ल बिफोर, तो आई डिड नॉट नो वॉट टू डू. आई कॉल्ड अ सीनियर, आई एक्सप्लेन टू हिम माई सिचुएशन, एंड देन ही हैज द ऑडासिटी टू आस्क मी, तो तू मुझसे क्या चाहता है. मतलब आई डिड नॉट नो इवन कि मैं इनसे क्या चाहता हूँ, बट आई जस्ट कॉल्ड हिम. Because I don't know why did I call him, probably because he is good with girls. Nonetheless, he suggested me कि कुछ एक औजार ले और अपने ब्रेक्स को कैसे भी करके ढीला कर दे. तो मैंने अपने ब्रेक को इतना ढीला कर दिया कि मेरा ब्रेक पीछे वाला काम करने ही बंद कर दिया. मतलब मैं अगर वो उसको जैसे क्लच दबा दूँ ना, तो अगर मैं ब्रेक का पेडल पूरा दबा दूँ तो भी ब्रेक लगेगा नहीं. Okay, somebody is calling me. Let me just side mein laga ke. If you have a motorcycle which is not a normal commuter motorcycle, you wouldn't be able to make a lot of memories with your guy friends. Whatever memories that I have, whatever funny instances, whatever disappointing instances, I have those with girls. Because I think, jab tum londo ke saath hote ho na, तब तुम्हें मज़ा अगर आएगा, या तो तुम गाड़ी में हो तो मज़ा आएगा, या फिर तुम स्कूटी पे हो. बाइक्स पे लॉन्डों के साथ मज़ा नहीं आता. एंड इट्स अ थिंग, जस्ट थिंक अबाउट इट योरसेल्फ. तो मैं खुद भी रियलाइज़ होगा कि तुम्हारे ये क्या हो रहा है भाई. अच्छा. ऑल्सो वन ऑफ दोज टाइम्स जब मेरी बाइक एकदम नई नहीं आई थी, राखी का दिन था वो, और राखी के दिन नहीं आई थी मतलब, लेकिन राखी के दिन मैं बाइक लेके निकला, तो मेरा छोटा भाई मेरे पीछे बैठा था, और हम लोग जो हमारा फैमिली फंक्शन था वो बीच में स्किप करके निकल आए. ठीक है, मैं और मेरा छोटा भाई. और होता ये है कि हमने कहा चलो कलियासोट डैम घुमा के लाते हैं तुम्हें. ठीक है, मतलब छोटे भाई के ऊपर तो रॉब झाड़ने का एक मौका मिल गया था कि बाइक भी है और बिना परमिशन के घर से भी निकले हैं. तो हम लोग ऐसे सीधे सीधे निकल गए, और लौटते टाइम आई डिड नॉट नो द एग्जिट, तो मैं वहाँ चला गया और भाई हम भटक गए लेजिट. और ऐसे बाइक में वो कोई है तो नहीं कि आप अपना नेविगेशन लगा दो और चलते चलते देख लो, और मेरे छोटे भाई को गूगल मैप देखना नहीं आता था उस समय. तो वो दिन आप मेरी सिचुएशन इमेजिन कर सकते हो कि मेरे क्या हाल हुआ होगा. और इस बाइक में ऑफकोर्स अब तो मुझे आइडिया है कि ये कितने फ्यूल मैंने इसमें डाल के रखा है, कितना चल लेगी, लेकिन बैक इन द डे आई वॉज सो न्यू टू दिस मोटरसाइकिल कि इसमें फ्यूल गेज भी नहीं है. सो आई वॉजंट इवन श्योर कि मेरी मोटरसाइकिल में पेट्रोल कितना है. और इसके साथ एक चीज़ है कि अगर मैं अभी ब्रेक लगाऊंगा ना, तो देखो अभी पेट्रोल की लाइट जली, तो उसमें तब भी हो रहा था, और भाई ऐसी फट रही थी मेरी बार बार कि अभी साला पेट्रोल ख़त्म हो गया अगर इसका, तो मैं क्या करूँगा. आसपास पेट्रोल पंप भी नहीं, नॉट दैट मेरे पास पैसे नहीं थे, लेकिन पेट्रोल पंप तो है ही नहीं, मैं पेट्रोल भरवाऊँगा कहाँ से, इस इलाके में फंसा हुआ हूँ.
I named it Radhe. I don't know why. I mean, of course, I do remember why. I was talking to my mother ki iska naam rakhna chahta hu main kuch, you know, because I felt so emotionally connected with this motorcycle. When it came, there did not pass a day when I did not, you know, put some effort on it. If nothing, main bas isko dekhta rehta tha. And it's the same story even today. Agar main kuch kar nahi raha hu to main आज भी अपनी बाइक के बारे में ऐसा एक एक दिन भी नहीं बीतता जिस दिन मैं इसके बारे में कुछ तो नहीं सोचता. सो या आई डू रियली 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 लव दिस मोटरसाइकिल. इट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग इन माय लाइफ एंड आई थिंक आई शुड गेट सम फ्यूल. ऑल्सो इट्स गेटिंग डार्क नाउ. ओह नो, एक्चुअली इट्स नॉट गेटिंग डार्क, मेरा वाइजर ही डार्क है. डैम. ओह बाय द वे, when I came here with that girl जिसके मैं ब्रेक पैड्स वाली स्टोरी बता रहा था, I thought कि मेरी बाइक धीमा इसीलिए चल रही है क्योंकि ये लड़की भारी है. तब भी ना मेरे माइंड में वो नहीं आ रहा था कि भाई हो सकता है मेरी बाइक में कुछ गलती है, कुछ ख़राब हो रहा है, इसीलिए मेरी बाइक ऐसे बिहेव कर रही है. मुझे लगा भाई ये बंदी मोटी है इसीलिए ये जो है ऐसा हो रहा है. मतलब मोटी तो नहीं बोलना चाहिए, चबी. चबी इज़ द न्यू वर्ड फॉर इट. सो मुझे लगा कि यार ये perhaps बट मेरी बाइक गलत नहीं हो सकती. एक्चुअली आई नेवर रियली हैड अ बैड एक्सपीरियंस विद दिस मोटरसाइकिल, नेवर. देयर वाज अ डे व्हेन आई रन आउट ऑफ फ्यूल एंड आई हैड टू पार्क इट इन द गर्ल्स हॉस्टल ऑफ माय कॉलेज. माय फ्रेंड रियली रियली हेल्प्ड मी दैट डे एंड इवन वन ऑफ माय सीनियर्स रियली. ओह माय गॉड. So yeah, this motorcycle has provided me nothing but happiness. I think that's what motorcycles are supposed to do. All right, so this is it. This is where our journey ends. इसके बाद हमें U-turn ही लेना पड़ेगा. और मैं बाइक को कहाँ लगा दूँ? बाइक को कहाँ लगाएं? आई थिंक आई विल पार्क इट हियर. वाओ, थैंक यू फॉर वॉचिंग गाइस. थैंक यू फॉर वॉचिंग. If you are watching till here, I hope you are having a good day. In case you were not having a good day, I thought talking about it, I mean, of course you did not talk about it, but I think talking made it better. Thank you for watching. Good day. मुझे यहाँ से left जाना है, ठीक है? अभी सामने although पीली बत्ती तो नहीं है, मतलब लाल बत्ती तो नहीं है, पीली बत्ती है, which is like the weight वाली बत्ती. लेकिन ये रेड बस जो है ना, ये यहाँ कोने में आके खड़ी हो गई है, ठीक है? उससे वो देखो उसका राइट वाला ब्लिंकर जल रहा है, मतलब उससे यहाँ से चौराहे से गोल घूम के उधर जाना है 12 नंबर मार्केट की तरफ. मुझे जाना है 10 नंबर मार्केट की तरफ. भाई जब तुझे उधर जाना है तो तू वहाँ खड़े हो जाना, क्योंकि भले ही यहाँ पे रेड लाइट भी होती ना, तो भी अगर यहाँ स्पेस होती तो मैं यहाँ से ऐसे जा सकता था. लेकिन ये बेवकूफ़ यहाँ पे आके अड़ गया है. और ये भोपाल की सारी लाल बसों के साथ है, पता है? सारी. इनमें ट्रैफिक सेंस बिल्कुल है ही नहीं. और इट्स नॉट जस्ट दैट, इट्स विद दीज बसेस. अक्सर इस जगह पे या फिर किसी भी ऐसे इंटरसेक्शन पे ऐसा होता है ना कि यहाँ पे रेड लाइट है लेकिन आई कैन गो फ्रॉम हेयर, क्योंकि ऑब्वियसली मुझे तो यहाँ जाना है, तो बाय लॉ मैं जा सकता हूँ भाई यहाँ पे. लेकिन कोई बेवकूफ़ कार वाला आके लगा देगा या फिर बाइक्स वाली खड़े हो जाएंगे, बस रास्ता ब्लॉक कर लेंगे गधों की तरह. एंड दिस हैपेंस अ लॉट. टेल मी इफ दिस ऑल्सो हैपन्स इन योर सिटी. आई एम श्योर होता ही होगा, ऑल्दो आई एम नॉट रियली श्योर कि दूसरे सिटीज़ के लोग मेरे वीडियोज़ देखते हैं अभी या नहीं, लेकिन दिस हैपन्स अ लॉट एंड इट रियली रियली इरीटेट्स मी. कांट डू एनीथिंग अबाउट इट दो. एंड एज दिस डे कम्स टू एन एंड, ऑब्वियसली शाम हो चुकी है, आई एम गोइंग टू अ कैफे टू मीट अ फ्रेंड ऑफ माइन जिससे मैं ऑलमोस्ट 4 साल से नहीं मिला हूँ. मेरे स्कूल का दोस्त है, उसका नाम भी शाश्वत है. आई एम गोइंग टू अ कैफे. ही वॉन्टेड मी टू मीट समवेयर स्टारबक्स के पास, लेकिन मैं जा रहा हूँ हैंड क्राफ्टेड कैफे बिकॉज ऑफ टू रीजन्स. ए, यहाँ की कॉफ़ी बहुत अच्छी है. बी,
दिस इज़ लाइक वन प्लेस जहाँ पे मैंने भोपाल के ज़्यादातर बाइकर्स को देखा है. मतलब ऑल दो मैं यहाँ पे महीने में एक ही बार आता हूँ, लेकिन जितने लोगों से मैं यहाँ पे मिला हूँ भाई, मैं नहीं मिला उतनों से. और ये हमारे सामने मोटू जूमर भी हैं. ओ भाई कैसे भैया? हेलो. शक्ल नहीं दिख रही भाई ढंग से. कोई नहीं, नहीं आप मुझे जानते भी नहीं है. वो मोटो जूमर जा रहे थे ना यासर भैया, मैं उनको पहचान गया था दूर से. आपका नाम क्या है? मेरा नाम शाश्वत है भैया. यस, आप भी बाइक चलाते हैं? अच्छा, वो रेड कलर की जो यहाँ खड़ी होती थी, हाँ मैंने देखी आपकी बाइक. यहाँ पे लाए हैं ना आप कई बार, मैं देखा हूँ आपकी बाइक. नाइस टू मीट यू भैया. देखा, यहाँ पे मिल जाते हैं लोग आगे ऐसे ही. तो मैं अपने दोस्त को कॉल करूँगा. एंड ओ बाय द वे, दिस हैंड क्राफ्टेड कैफ़े, भाई ये है भोपाल का बहुत अच्छा कैफ़े. बहुत अच्छा कैफ़े है ये. मतलब यहाँ पे स्टारबक्स से ज़्यादा अच्छी कॉफ़ी मिलती है, ये मेरी गारंटी है.